الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا ونقطعوا في البلاد من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها Buzurgani Muhtar Milit Islami Yang Dimulihwanu Ofer Dana Shinkha Dini Islam Allah Tabarak Wa Ta'ala Kita Hafizim Kita Di Hadra Di Mendozana Or Mili Or Aab Sabi Hadrat Or Khawatin Ki Hadra Di Ibadat Riyazat اور ہر قسم کی بندگی کی اکیلی اور تنہا مستحق ذات ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں زندگی کا گزرنا ہماری اور آپ کی زندگی کا سب سے بڑا کمال ہے سب سے بڑا کارنامہ ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کے حکم اور مرضی کے مطابق دین کی ایک ایک بات ایک ایک تعلیم جس سے ہماری دنیا سدھر جائے جس سے ہماری آخرت سنور جائے ہم انسانوں تک پہنچائی ہمیں سمجھائی خود عمل کر کے مثالی نمونہ پیش فرمایا اور قیامت تک آنے والے سبھی انسانوں کو اس بات کی سمجھ دینے کی کوشش کی کہ اسی نمونے کو سامنے رکھ کر زندگی گزارو گے تو اچھے انسان بھی بنو گے ایک اچھے مسلمان بنو گے اللہ تعالیٰ کے ایک اچھے بندے بھی بنو گے حاضرین گرامی اس دنیا میں جینے والے انسان
एक दूसरे से कट कर नहीं जी सकते, एक दूसरे से उन्हें ताल्लुकात रखने पड़ते हैं। दुनिया है यहां बहुत सारे मसाइल ऐसे हैं कि जिन मसाइल को आदमी इंफरादी तौर पर हल नहीं कर सकता, बाहम एक दूसरे से ताल्लुकात, एक दूसरे से मुलाकात और एक दूसरे से मिलकर अपने मामलात पूरे हल करें, इस दुनिया का निजाम और सिस्टम चलने के लिए बहुत ही जरूरी है। आप सोचें, हम और आप जो निवाला खाते हैं, अगर किसान मेहनत ना करे और इस उम्मीद पर मेहनत करता है कि मैं ये अनाज बेचूंगा तो मुझे रोजी रोटी मिलेगी, और किसान मेहनत ना करे तो हम और आपको रोजी रोटी ना मिले, एक निवाला हमारे मुंह तक पहुंचने से पहले कितने लोगों की मेहनत उसमें लगती है, आप महज अपनी रिजा रोज के मामूलात पर गौर कर लें, ये बात समझ में आ जाएगी कि इस दुनिया में अल्लाह तबारक व तआला ने हम और आपको एक दूसरे का मुआविन और मददगार बनकर जीने की तालीम दी है। इसमें हमारे फायदे हैं, जाती फायदे भी हैं, जाती मसलहतें भी हैं। मैं अपनी अपना फायदा करता हूं, साथ में आपकी जरूरत भी पूरी करता हूं। अगर कभी हम और आप सिर्फ सामने वाले के लिए मेहनत करें, सिर्फ सामने वाले के फायदे के लिए काम करें, ये मोमिन की अच्छी मोहिमान वाला होने की ये मिसाल है। एक अच्छा इंसान होने का ये जरूरत है कि अपना फायदा तो नहीं देखता लेकिन सामने वाले के बारे में हमेशा बेहतर सोचता है। लेकिन इस्लाम ये कहता है कि अगर उस दर्जे में ना हो तो उससे निचले दर्जा ये है कि खुद की जरूरत भी पूरी करो और सामने वाले के भी काम आने की कोशिश करो। ले और दे का मामला चलता रहे, कुछ लेना कुछ देना, कभी वो हमारे काम कभी हम उनके काम आए, कभी हम अपनी जरूरत भी पूरी करते हैं सामने वाले के काम भी आते हैं। ये दुनिया है, दुनिया का निजाम है। इस्लामी शरीयत एक बड़ी ही अहम तालीम देती है इस मामले में, वो ये एक मुसलमान को हमेशा चाहे वो अपनी जरूरत के लिए हो या बगैर जरूरत के, सामने वाले मुसलमान सामने वाले इंसान का खैर ख्वाह बनकर दुनिया में जीना चाहिए। हमेशा दूसरों के लिए भलाई का जज्बा लेकर एक मुसलमान को जीना चाहिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत फरमाते कहते हैं कि मैं इस्लाम कबूल करने के लिए पहुंचा, अल्लाह के नबी के पास पहुंचा, मैं अल्लाह के नबी के हाथ पर हाथ रख के बैत कर रहा हूँ, इकरार ले रहा हूँ, अल्लाह के नबी मैं मुसलमान हो रहा हूँ। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमान की इस्लाम की बैत ली, इस्लाम और ईमान पे इकरार लिया, यानी ये कि तुम इस्लाम पर कायम रहोगे, ईमान पर कायम रहोगे, आज से दीन के तौर पर इस्लाम को पसंद करोगे। कहते हैं कि अल्लाह के नबी ने ये भी मजीद मुझसे इकरार लिया, वन्नुस्कि लिकुल्ली मुस्लिम, लेकिन नबी ने यह भी मुझसे इकरार लिया कि मैं जल्द दुनिया में रहूंगा, हर मुसलमान का खैरखाह बनकर जिंदा रहूंगा। नबी ने अपने ईमान और इस्लाम का इकरार लेते हुए हजरत जाबिर को कहा कि तुम साथ में इकरार करो, मैं सबका भला चाहने वाला बनकर दुनिया में रहूंगा। आप इस हकीकत को समझें कि एक मुसलमान जब तक सबका भला चाहने वाला नहीं होता, सबके लिए नेक और पाक जज्बात अपने दिल में नहीं रखता, उसका दीन मुकम्मल नहीं होता, उसका दीन अधूरा रहता है, वो पूरा मुसलमान नहीं होता, उसका पूरा ईमान नहीं होता, वो अच्छा मोमिन नहीं होता है। सबके लिए भलाई का जज्बा, सबका भला चाहना, सबके फायदे के बारे में सोचना और सबके लिए खैर पाही का जज्बा रखना एक मुसलमान के दीन की बुनियादों में शामिल है। हजरत तमीमदारी रज़ी अल्लाह तआला रिवायत फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अद्दीन अन्नसीहा, दीन खैरखाही का नाम है, दीन खैरखाही का नाम है। किसके साथ खैरखाही? अल्लाह के नबी ने गिनाया का अल्लाह के साथ, रसूल के साथ, किताबों के साथ, और का मुसलमानों के जो जिम्मेदार है उनकी खैरखाही, और आखिरी लफ्ज फरमाया वअम्मतिहिम, तमाम मुसलमानों के लिए खैरखाही का जज्बा रखना, यही तुम्हारा अपना दीन है, यह हमारा दीन है। सबका भला चाहना सिर्फ एक अच्छी सिफत नहीं कि हो तो अच्छा है, नहीं तो जलेगा, नहीं, ये दीन की बुनियादों में शामिल है कि एक मुसलमान होने की हैसियत से हमेशा इस फिक्र में जिए कि मेरी तरफ से मेरे भाई का, मेरे मुसलमान भाई का, मेरे मिलने मिलाने वालों का मैं क्या फायदा कर सकता हूं, इसकी फिक्र करे। और अगर कभी ऐसा हो जाता है कि हालात ऐसे आते हैं कि आपके सामने वाले का भला नहीं सोच पाता, इस्लाम कहता फिर आखिरी दर्जा यह है कफुल अदा,
तो अपनी तरफ से ये सोच लो कि मेरी तरफ से सामने वाले को तकलीफ नहीं पहुंचनी चाहिए। सबसे बेहतर तरीका ये कि आप बेगरज होकर उसकी खैरखाही करें, उसका भला चाहें। दूसरा दर्जा ये है कि आप अपनी गरज के साथ ही लेकिन उसका भला चाहें, उसके भलाई के नाम पे अपना फायदा करना ये बेवकूफी नहीं, ये समझदारी नहीं, ये बेवकूफी है। क्यों? इसलिए कि बताइए आपने उसको बेवकूफ बना लिया, उसे सुर्ख सब्ज बाप दिखाए और खुद अपना फायदा कर लिए, मुसलमान का तरीका नहीं। सामने वाले का फायदा अगर आप अपने फायदे के साथ कर दें, जायज है कि आप अपना जो जायज फायदा है वो करके आप सामने वाले के फिर भी खैर खा रहे हैं। लेकिन आखिरी दर्जा ये है कि अगर आप सामने वाले का भला नहीं कर सकते तो अपनी जिंदगी में उसूल अपना लो, अपनी जिंदगी में ये तय कर लो कि हमारी तरफ से किसी आदमी को जरा बराबर तकलीफ ना पहुंचने पाए। भाइयों, आज इसी हवाले से मुझे कुछ बातें आपके सामने रखनी है कि मेरे और आपकी जिंदगी में ये जो मामला है कि हमारी जात, हमारी बात, हमारे मामला, हमारे अपने रोजमर्रा के मामला, इनसे सामने वाले इंसान को जरा बराबर तकलीफ न पहुंचने पाए, इसकी फिक्र करना आज बहुत बड़ी मेरी और आपकी जिम्मेदारी बनती है। आज आप देखें, हम आपस में एक दूसरे के बारे में सोचें, हम कितने लोगों के बारे में अच्छा बोल पाते हैं, कितने लोगों के बारे में अच्छा तबसर, अच्छे ख्याल का इजहार कर पाते हैं। अगर मैं 10 लोगों की शिकायत कर रहा हूं तो दूसरी तरफ यह भी हकीकत है कि 10 लोग मेरी शिकायत करने वाले हैं। हम 4 लोगों के बारे में कहते हैं कि उसने ये किया, वो किया, फलाने मुझे तकलीफ दी, उन्हीं 4 लोगों से पूछ लो, वो मेरे बारे में कहेंगे कि मेरी वजह से उनको तकलीफ पहुंची। ये दुनिया है, आज हमारे समाज की सूरत हाल है। इस सूरत हाल को बदलना चाहिए कि हमारी जात से, हमारी बात से, हमारे अपने मामलात से किसी मुसलमान का दिल दुखने न पाए, जरा बराबर तकलीफ किसी मुसलमान को ना पहुंचने पाए। ये मेरी और आपकी बहुत बड़ी जिम्मेदारी बनती है। सुभान अल्लाह, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी सख्त तंबीह फरमाई, अल्लाह के नबी ने कितनी सख्त तंबीह फरमाई। सही बुखारी की रिवायत है, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत फरमाते हैं, एक मर्तबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को मुखातब करते हुए कहा, मन कानत इंदहु मज़लमतुन लिअखीह, तुम्हें से जो कोई ऐसा है कि ना उसकी तरफ से उसके अपने किसी भाई पे किसी भी किस्म का जुल्म हो गया है, ज़ियादती हो गई है, किसी भी किस्म की तकलीफ में बात हो चुकी है, ना किसी भी भाई को तकलीफ दे बैठे हो, अल्लाह के नबी ने फरमाया फलयतहल्ललु मिन्हा, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि आज के आज उससे छुटकारा पालो, नजात पालो, कब्ल अन यकूने यौम, इसके कि वो दिन आए जिस दिन ना तुम्हारे पास दीनार होंगे ना दिरहम होंगे। पैसा देके राजी कर लो, दीनार देके राजी कर लो, दिरहम देके राजी कर लो, इसका मौका नहीं रहेगा, वहां से तुम्हारे पास नेकियां रहेगी और उस मजलूमियत के बदले में, उस तकलीफ के बदले में जो तुमने अपने भाई को दी है, रोज कयामत तुम्हें अपनी नेकियां देनी पड़ेगी, अपनी अच्छाइयां देनी पड़ेगी, अपनी मेहनत से कमाया हुआ जो सरमाया है, नेकियों के पहाड़ है, वो एक एक करके देते जाना पड़ेगा। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि वो मंजर भी आएगा कि उनकी गलतियां लेकर तुम्हारे सर पे डाले जाएंगी, उनके गुनाह लेकर तुम्हारे सर पे डालेंगे और फिर तुम्हें जहन्नम के अंदर झोंक दिया जाएगा, फेंक दिया जाएगा। मेरे भाइयों, इस हदीस का सीधा और सादा मफहूम सबसे पहले तो ये है कि जिंदगी में ये फिक्र करो कि तुम्हारी तरफ से किसी को तकलीफ नहीं पहुंचनी चाहिए। फिक्र करो, जैसे आप ये कहते हैं हमेशा कि मैं ये चाहता हूं कि मुझे कोई तकलीफ ना दे, किसी से मुझरा मुझरा बराबर ठेस ना पहुंचे, किसी की बात, किसी की गुफ्तगू, किसी का मामला मुझे तकलीफ ना दे, बिल्कुल इसी तरह आप सामने वाले के लिए सोचें कि मेरी तरफ से भी सामने किसी को कोई तकलीफ ना हो, किसी को किसी किस्म की तकलीफ ना हो, इसकी फिक्र करो। लेकिन अगर कहीं गलती हो गई है, माजी में हुई, अब हुई, अल्लाह ना करे मुस्तकबिल में हो, अगर कभी किसी को किसी भी हैसियत से तकलीफ पहुंच चुकी है, अल्लाह के नबी फरमाते हैं कयामत के दिन आने से पहले हिसाब साफ कर लो, आज कल माफी मांग लो, उस आदमी के पास जाकर अपना मामला हिसाब किताब साफ कर लो। इसलिए कि अगर उसको तकलीफ देने के बाद तुम जाओगे, दुनिया में शायद उसने हिसाब नहीं लिया, दुनिया में शायद उसने आपसे मांगा नहीं, पूछा नहीं, लेकिन कल अल्लाह ताला के पास जाएंगे। हर आदमी छोटी छोटी नेकी को भी गनीमत समझ कर आपके पास खींच कर लेगा और छोटा छोटा गुनाह भी अपने पास हो उसे नजात पाने के लिए अपना गुनाह आपके सर डालने के लिए तैयार होगा और उसे दयानत इंसाफ ऐसा ही होगा कि आपकी नेकियां मजलूम को और मजलूम के गुनाह आपके सर डालकर आपको जहन्नम में फेंका जाएगा।
وہ دن آنے سے پہلے، وہ وقت آنے سے پہلے، ایسا خسارہ، ایسا نقصان دیکھنے سے پہلے، اس دنیا کے اندر لوگوں کو جہاں کہیں کسی بھی حیثیت سے تکلیف دی ہے، اپنے آپ کو اس سے آزاد کر لینے کی فکر کرو۔ بھائیو، میری اور آپ کی زندگی میں ہم کئی طریقوں سے تکلیف دیتے ہیں۔ آج کے اس آپ نے ہم اور آپ میں خطبہ ترجمہ نے بہت ساری مثالیں پڑھی ہیں اور دروس کے اندر بھی بات آتی رہتی ہے۔ آج آپ کے سامنے دو چار ایسی مثالیں بھی دینا چاہتا ہوں کہ جہاں عام طور پر ہم اور آپ نہیں سمجھتے کہ ہم ان کو تکلیف دینے کا باعث بن رہے ہیں، لیکن پھر بھی اسلامی شریعت بتاتی ہے کہ یہ بھی کسی مسلمان کو تکلیف دینے کی ایک شکل ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زندہ زمانے میں ایک عادت تھی بعض مسلمانوں کی، اور وہاں کے بعد مدینے کے بعد ایسے لوگوں کی بات، ایسے لوگوں کی جو دین کی بہت زیادہ گہری سمجھ نہیں رکھتے تھے، وہ کیا کرتے تھے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں داخل ہوتے، اللہ کے نبی کے گھر میں کافی دیر تک بیٹھے رہتے تھے، اللہ کے نبی کے گھر میں آتے کافی دیر تک بیٹھے رہتے۔ اب آپ کو پتا ہے اللہ کے نبی کا گھر کوئی بہت بڑا گھر تھا نہیں، وہ تو کمرے تھے، چھوٹے چھوٹے کمرے۔ اب اگر گھر کے اندر وہ لوگ باہر کے آئے رہے تو گھر کی خواتین پردوں کے پیچھے گوروں میں خدروں میں بیٹھی ہوئی، اور جب بیٹھ جاتے ہیں تو بیٹھ کر لمبی لمبی باتیں کرتے، گھر میں بیٹھ کر لمبی گفتگو کیا کرتے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس سے تکلیف ہوتی تھی۔ تکلیف کیوں ہوتی تھی؟ ایک تو گھر کی عورتیں ہیں، اور گھر کی عورتوں کے درمیان باہر کے مردوں کا زیادہ تر رہنا کسی بھی باغیرت آدمی کو پسند نہیں ہوتا۔ یہ سماج اسلامی سماج، یہ نہیں دنیا نہیں کہ گھر کی عورتیں اجنبی مردوں سے ملا بھی کریں، ہنستے بھی رہیں، اور ان کے ساتھ بیٹھ کر بیٹھے باتیں بھی کیا کریں۔ حد تو وہ منظر بھی دیکھنے کو ملتا ہے، گھر کے مرد غائب ہیں، وہ مرد جن کا رشتہ اجنبی کا ہے، غیر محرم کا رشتہ ہے، وہ مرد گھروں میں بیٹھ کر پھٹو پھٹو عورتوں سے بات کر رہے۔ اسلامی سماج میں، اسلامی معاشرہ نہیں، اللہ کے نبی کی موجودگی میں بعض لوگ اللہ کے نبی کے گھر میں بیٹھا کرتے اللہ کے نبی کو تکلیف محسوس ہوا کرتی۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ احزاب کے اندر آیت نازل فرمائی، اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی، اے ایمان والو نبی کے گھر میں داخل مت ہو، اور اگر کھانے پر بھی بلایا گیا ہے تو دیکھو کہ کھانا تیار ہو گیا ہے تب جاؤ، اور جا کر کھانے کے بعد فوراً نکلنے کی فکر کیا کرو، لمبی لمبی گفتگو نہ کیا کرو بیٹھ کر۔ ان ذلکم کان یؤذی النبی فیستحیی منکم، اس سے نبی کو تکلیف ہوتی ہے، لیکن یہ نبی کی شرافت ہے، یہ نبی کا کردار ہے، ان کے اخلاق ہے کہ وہ شکایت بھی نہیں کرتے، وہ شرماتے ہیں کہ منہ کھول کر بولے کہ انہیں تکلیف ہو رہی ہے۔ میرے بھائی، یہ اللہ کے نبی کے اخلاق کی بھی بات ہے، اور ایک اچھے مومن کی بھی پہچان ہے کہ گھر آنے والے مہمان کو وہ شرع صدر کے ساتھ قبول کرتا ہے، اور گھنٹوں بھی بیٹھے تو وہ شکایت نہیں کرتا، لیکن یہ جانے والے مہمان کا اخلاق ہے کہ وہ دیکھے کہ اپنی ضرورت تھا اور اس کے بعد نکلا۔ یہ مردوں کا معاملہ ہے۔ ہاں، عورتیں عورتوں کے ساتھ بیٹھتی ہیں، مرد اگر مردوں کے ساتھ اس طرح بیٹھتے ہیں کہ گھر کی عورتوں کو تکلیف نہیں ہے، وہ الگ ہیں، تو شریعت میں معاملہ دوسرا ہے، ایک دوسرے کی ضرورت کے مطابق آپ جتنی دیر چاہے بیٹھے۔ لیکن اگر ایسا کچھ ہو سکتا ہے کہ کسی کے گھر میں بیٹھنے کی وجہ سے آپ کی مجلس لمبی ہو رہی ہے، آپ کو لگتا ہے گھر کے لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے، چھوٹے گھر ہیں، کمرے محدود ہیں، ایسی صورت میں آپ کے لیے بہتر ہے کہ آپ نکل جائیں، یا بہتر ہے کہ گھر کے بجائے گھر سے باہر دالان میں کہیں بیٹھ کر آپ گفتگو کریں۔ لیکن وہ ہم بھی خیال رکھیں کہ آپ کی ملاقاتیں کسی کی تکلیف کا سبب نہ بنے۔ سبحان اللہ، اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو کتنی باریک باریک تعلیمات دیتی ہے، اور کہاں کہاں ایک مسلمان کو تکلیف دینے سے بچنے کی ترغیب دیتی ہے، ہم اور آپ اندازہ لگائیں۔ یہ تکلیف دینے کی ایک صورت ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومنوں کو تکلیف دینے کی ایک اور شکل بھی ذکر کی ہے، جس کا آج کے ہمارے حالات سے بڑا گہرا تعلق ہے۔ اللہ نے فرمایا والذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات بغیر ما اکتسبوا فقد احتملوا بهتانا واثما مبینا، وہ لوگ جو مومن مردوں کو، مومن عورتوں کو بغیر کسی جرم کے، بغیر کسی غلطی کے تکلیف پہنچاتے ہیں، تو بہت بڑا گناہ اپنے سر لے رہے ہیں، اور بہتان تراشی، الزام تراشی کا بہت بڑا گناہ، بوجھ اپنے سر پہ اٹھا رہے ہیں۔ کیا مطلب ہے؟ آیت کی تفسیر آپ پڑھ کر دیکھیں۔ مفسرین نے اس آیت کی تفسیر میں دو باتیں لکھی۔ کچھ لوگوں کا یہ معمول تھا کہ کسی بھی مومن کے بارے میں، کسی بھی مومنہ یعنی مسلمان مرد یا عورت کے بارے میں جو بات ملتی وہ بات لوگوں میں پھیلا دیتے، کوئی بھی بات
सुनी, किसी के भी बारे में जो बात सुनी, तहकीर नहीं की, मालूम नहीं किया सच है कि नहीं देखा, कहा गया है तो सही होगा, फुला बोले तो आप ही सही होगा, फुला के बारे में बोला जा रहा है तो सही होगा, सुनी सुनाई बातें आगे पहुंचा देते हैं, और बसा औकात इन बातों के अंदर जिनके बारे में जिस मोमिन मर्द जिस मोमिन औरत के बारे में गुफ्तगू की जा रही है उसकी इज्जत पर हमला हो सकता है, उसके किरदार पे हर्फ हो सकता है, या कहिए कि उसके बारे में गलत बयानी हो सकती है, उसके बारे में गलत कहा गया हो सकता है, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में ऐसी मिसालें होती थी, सुनी हुई बातें आगे पहुंचा देते थे बगैर तहकीक किए, और जाहिर बात है आपके बारे में कोई गलत बात समाज में फैले तो आपको तकलीफ होगी, आपके बारे में कोई आदमी गलत तमसरा करे तो आपके दिल को ठेस पहुंचेगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातब करके अल्लाह ने कहा कि जो लोग ऐसी हरकत करते हैं कि सुनी सुनाई बातें लोगों में आम करते हैं, और इन आम करने की वजह से किसी मोमिन के दिल को ठेस पहुंचती है, किसी मोमिन औरत के दिल को तकलीफ पहुंचती है, सुनी है वो बात दूसरों को वैसी की वैसी सुना दे। झूठ ये नहीं कि आप अपनी तरफ से बोले, झूठ ये भी है कि किसी के बारे में कोई बात आपने सुनी, उसकी तहकीक नहीं की, मालूमात नहीं ली, वही बात सामने वाले को आपने सुना दी, आप भी झूठे हैं, आप भी झूठ में शरीक हैं, दूसरों के बारे में झूठ बोलने के जुर्म में आप शरीक शुमार किए जाएंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में मां आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा पर जो बुराई का इल्जाम लगाने वालों ने झूठा इल्जाम लगाया था, उसमें बड़ी तालीम इस्लाम ने यही दी कि जब कभी अपने मुसलमान भाई के बारे में कोई ऐसी गलत बात सुनो तो पहला मामला ये होना चाहिए कि कहो सुभानक हादा बुहतानुन अज़ीम, ये कहो कि नहीं ये झूठ है, ये इल्जाम है, मैं इसे नहीं तस्लीम करूंगा, चाहे कोई भी हो। आप अगर एक आदमी के ऊपर लगे इल्जाम को कबूल न करें, आप पे कोई गुनाह नहीं। किसी ने आज आपके पास कहा कि फला आदमी ने ये कहा, फला आदमी ने ये किया, फला आदमी ने ऐसा किया, आपने उसे तस्लीम नहीं किया, आप उन्हें डर नहीं, इसलिए कि आपके पास यकीन करने की बुनियादें नहीं, आपने यकीन नहीं किया। लेकिन अगर सुनी सुनाई बात पे आपने यकीन कर लिया या आपने सामने वाले को पहुंचा दिया, आप गुनहगार हो गए। यही फर्क है असल में समझने का, हम नहीं समझ पाते। सुनाने वाले ने अपनी बात सुनाई, आप नहीं माने आपका कुछ नहीं बिगड़ेगा, आपने उसकी बात को सच्चा नहीं समझा आपका कुछ नहीं बिगड़ेगा, लेकिन अगर आपने उसकी बात को मान लिया तो फिर इसका मतलब यह हुआ कि आपने गलत बात को कबूल कर लिया, और अल्लाह ताला के पास आपको इस सिलसिले में जवाबदेही करनी पड़ेगी। भाइयों, ये मेरी और आपकी शरीयत है जो रोज और आपको समझाती है कि ये भी मुसलमान को तकलीफ देने का एक रास्ता है कि उसके बारे में सुनी हुई हर बात को मान लो या हर बात को दूसरों तक पहुंचाओ, ये उस मुसलमान को तकलीफ देने वाली बात है, और अगर ऐसा कुछ हुआ तो कल रोज कयामत को मुसलमान होगा और आपकी मेरी नेकियां होगी, हिसाब अल्लाह बराबर कर भी छोड़ेंगे। भाइयों सोचो कितने मतलब ऐसा हुआ होगा कि किसी भी मुसलमान भाई के बारे में, मुसलमान बहन के बारे में, किसी मुसलमान पर, किसी मुसलमान औरत के बारे में सुनी सुनाई बातें हमने आगे बढ़ा दी है। सोचो कब रोजे कयामत क्या होगा अगर अल्लाह ताला हमारी नेकियां उठाकर उनको दे दे, कितना बड़ा मुश्किल मरहला है आपके सामने होगा। कहा मोमिन को ना तकलीफ देने का रास्ता ये भी है, और इसी आयत की तफसीर में दूसरी एक तफसीर वाला इल्म ने नकल की है कि मदीने के अंदर ऐसा भी होता था कि कुछ औबाश लोग थे, बदमाश लोग, कुछ बदमाश किस्म के लोग थे। उनका काम क्या था, जब कभी किसी औरत को अपने घर से निकलकर बाहर जाते हुए देखते तो उसे ताकते रहते, उसके पर झांक कर देखा करते, मौका मिलता उसके पीछे पीछे चलते, उसके साथ छेड़छाड़ किया करते थे, और अगर कोई औरत बद किरदार भी करती उसके साथ बुराई भी करने के लिए तैयार रहते। अल्लाह ताला ने कहा कि अगर ऐसे कुछ लोग समाज के अंदर हैं जो लोग बाहर निकलने वाली औरतों के पीछे जाते हैं, वो औरत हो सकता है गलत की हो, औरत हो सकता है बुरी की हो, लेकिन ये पीछे निकलने वाली आदत, ये
ये बसा औकात बुरी औरतों के साथ अच्छी औरतों को भी तकलीफ देने का सबब बन जाती है। अल्लाह के नबी के जमाने में ऐसे बाज शरपसंद थे, खास तौर पे बाज यहूदी ऐसे थे जो ये काम किया करते थे कि मुस्लिम औरतें निकला करती तो उनके पीछे ताकते हुए निकला करते। इस्लामी शरीयत ने यह बात बताई कि अगर कोई औरत घर से निकलती है और वो अपनी जरूरतों को अपने मसाइल के लिए जाती है, मर्दों को चाहिए कि वो अपनी नजरें नीचे रखा करें, वो अपनी नजरें नीचे रखा करे। वो मर्द जो किसी औरत को ताकता है या उसके पीछे जाता है या उसको किसी भी हैसियत से वो बनाने की कोशिश करता है, अल्लाह ताला ने फरमाया ये वो बदबख्त है जो मोमिनों को मोमिन औरतों को ना तकलीफ देने वाले। भाइयों, आप हमें जानते हैं कि जिस समाज में हम और आप जीते हैं आज इस समाज के अंदर ये कोई मायूब चीज नहीं रह गई। पुराना जमाना था, बड़े बुजुर्गों को देखकर ऐसे शर्मसार जो छुड़ाया करते थे, आज न बड़ों का लिहाज है, न शराफत का एहसास है, न मुसलमान होने का अपना जो खुद इदराक है। ऐसे लगता है कि जैसे हया मर गई है, ऐसा लगता है शराफत दफन हो चुकी है, ऐसा लगता है ये सिर्फ हैवान के हैवान है, इंसानियत का जनाजा इनके अंदर से निकल चुका है। इस्लाम कहता है आप अगर किसी लड़की के पीछे किसी जाने वाली औरत पे नजर जमाए रखते हैं तो फिर आपका ये करना इस्लामी शरीयत की नजर में बहुत बड़ा जुर्म है। और याद रखना बसा औकात आदमी की दलील ये होती है कि हम नहीं, सामने वाली औरतें हमें दावतें गुनाह देती हैं, दावतें नजारा देती हैं, वो बंसरों के निकलती हैं, वो तरह तरह के अपने हरकतों से लोगों को नाइल करती, और वाकई ऐसा है तो बड़ी बदबख्त है वो औरत, बड़ी बदबख्त बड़ी बदनसीब है वो औरत जो घर से निकलती है तो खुद को दुनिया का चारा बनाकर निकलती है, दुनिया के लिए सामान्य तफरी बनाकर निकलती है, बदबख्त औरत है। लेकिन फिर भी इस्लाम कहता है और ऐसी भी हो तो याद रखना तुम उसे ताकोगे झांकोगे, हो सकता है वो तकलीफ महसूस न करे लेकिन उसके बाप को तकलीफ होगी, उसके भाई को तकलीफ होगी, और अगर वो बच्चों वाली है तो उसके बच्चों को तकलीफ होगी, और अगर किसी शरीफ खानदान की है शरीफ खानदान के खानदान के जिस अफराद को तकलीफ होगी। औरत राजी हो गई तुमने उसके ऊपर डोले डाल दिए लेकिन इसकी वजह से बाप को तकलीफ हुई, बहन भाई को तकलीफ हुई, और अगर शौहर को तकलीफ हुई, अगर बच्चों को तकलीफ हुई, याद रखना वो औरत तो तलबगार नहीं होगी, कल रोज़े क़यामत को तमाम रिश्तेदारों को तुम्हें अपनी नेकियां देनी पड़ेगी, तुम्हें अपनी नेकियां उनको देनी पड़ेगी, इससे छुटकारा तुम्हें मिलने वाला नहीं। मेरे भाइयों, अभी 14 तारीख को फरवरी की 14 तारीख को वैलेंटाइन डे के नाम पर बेहयाई का वो मौका आ रहा है जब नौजवान सड़कों में पार्कों में और पता नहीं कहां का यही सब बेहयाई के नजारे आम करने जाएंगे या खुद करने नहीं जाएंगे लेकिन होता हुआ देखने जाएंगे। इस्लामी शरीयत ये कहती है कि सोच लो आज अगर तुम्हारी किसी हरकत से किसी भी मुसलमान को जाने अनजाने तकलीफ हो गई, कल कुछ नहीं होगा, अपनी नेकियां उनको दोगे, उनके गुनाह अपने से सब लेकर जहन्नम रसीद हो जाओगे। मेरे भाइयों, इस्लामी शरीयत ये कहती है कि मुसलमानों को इस तरफ से भी तकलीफ पहुंचाने से बाज आओ, इस तरफ से भी किसी भी किस्म की तकलीफ पहुंचाने से रुक जाओ। भाइयों, मुसलमान को जहां तकलीफ देता है उनमें से एक शक्ल ये भी है कि रास्तों पर आदमी बैठा हुआ है तो रास्तों पे चलते हुए आते हुए जाते हुए लोगों की तकलीफ का ख्याल ना करे। हमारे समाज में हमारे माशरे में तकलीफ का मतलब लोग समझते हैं किसी से झगड़ा कर लेना, किसी के बारे में बहुत बड़ा कोई जुर्म कर बैठना, नहीं। इस्लामी शरीयत बताती है कि रास्ता चलते हुए भी तुम इसका ख्याल रखो कि तुम्हारी चाल से दूसरे को तकलीफ ना होने पाए, तुम्हारे चलने से किसी को तकलीफ ना होने पाए, और खासतौर पर वो लोग जो सवारियों पर चलते हैं, कार पर बाइक पर या किसी भी सवारी पर बैठ कर जाते हैं, और इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि आप जा रहे हैं अपने रास्ते जा रहे हैं, आपको अगर जल्दी भी है कोशिश कीजिए कि आप हॉर्न बजाकर वो एक तरह से इजाजत दे कि आप जाए निकले, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए कि अपनी महारत के नाम पर मैं बहुत अच्छा चलाना भी जानता हूं, मैं बहुत अच्छा लश्कर निकल जाना भी जानता हूं, आप ऐसे जाए तो लोगों को बार बार ये धक्का महसूस हो कि पता नहीं कहीं हादसा ना हो जाए, आस पास वाले घबराए, लोग परेशान हो, इसका ख्याल रखें। बाबा यहां तक कहते हैं कि रास्ते में अगर कीचड़ पानी है, लोग करीब से गुजर रहे हैं या करीब में घर भी है तो ख्याल रखकर गुजरो, तुम्हारी तेज रफ्तार से कहीं वो गंदा पानी उछल कर सामने वाले के जिस्म पर ना जाए। रास्ता चलते हुए भी तुम ख्याल रखा करो। पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही बुखारी मुस्लिम की रिवायत हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं, अल्लाह के नबी ने कहा इय्याकुम वल जुलूस फित्तुरुकात,
भाई रास्तों में रास्तों के किनारे बैठने से बचा करो। सहाबा ने कहा अल्लाह के नबी हमारे मामला ऐसे हैं कि रास्तों के किनारे बैठे बिना कोई चारा नहीं है। अल्लाह के नबी ने कहा अगर ऐसा ही है वाकई रास्तों पर रहना रास्तों के किनारे रहना तुम्हारी जरूरत है तब फिर रास्ते का हक अदा करो। और रास्ते का हक क्या है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़े अल्फाज़ में यह बात बयान फरमाई कि इसके हुकूक में से एक ये भी चीज है कि आप कफ्फुल अदा रास्ते पे गुजरते हुए या बैठते हुए किसी आदमी को आपकी वजह से तकलीफ ना हो उसका ख्याल रखें। याद रखो मेरे भाइयों वो लोग अपने घर के सामने अपनी गाड़ियां पार्क करते लगाते हैं अगर आपकी गाड़ी लगाने की वजह से गुजरने वाले को तकलीफ हो रही है जितनी गाड़ियां गुजरेगी उतने लोगों को तकलीफ होने तकलीफ देने का गुनाह आपके सर है। बाप लोग पास जानवरों को अपने घरों के सामने बांध लेते हैं अगर उस जानवर की गंध फैलती है उसका पेशाब या उसका गोबर रास्ते में फैलता है और लोगों को तकलीफ होती है बदबू आती है आप रास्ते में तकलीफ पहुंचाए जितने लोगों को तकलीफ पहुंचेगी आप उसके बराबर के जिम्मेदार होंगे। और रास्ते पर अगर आपने ये भी होता है कि जमीन आपकी इतनी ही है लेकिन आप अपनी जमीन से हद से आगे बढ़कर रास्ते पर अपनी सीढ़ियां या बसा औकात अपनी छत का कुछ हिस्सा निकाल देते हैं और अगर रास्ता चलने वालों को आपके घर के बड़े हुए इस हिस्से की वजह से तकलीफ होती है जितनी मतलब लोग तकलीफ महसूस करेंगे उतने ही ज्यादा आप गुनहगार होंगे अल्लाह ताला के पास उतना ही ना मुसलमान को तकलीफ देने के गुनहगार आप करार पाए। सुभान अल्लाह यह आखिरी सूरत खासतौर पर जमीनों में रास्तों पर कब्जा करने की आदत रास्तों पर 2 फीट 3 फीट तक आगे बढ़ जाने की आदत ये समाज में कोई आयत नहीं समझीदा बल्कि जो आदमी जितना जोर था उतना कब्जा भी उसका जोर था। इस्लामी शरीयत कहती है हिसाब भी करो बड़ा जोरदार होने वाला है जितनी जोर जबरदस्ती आज करोगे तो उतनी ही जोरदार अंदाज में तुम्हें इंसाफ का भी सामना करना पड़ेगा अल्लाह ताला के पास सब कुछ देना पड़ेगा। मेरे भाइयों सूरतें हैं जो मुसलमानों को ना तकलीफ देने की हमारे समाज कराई हैं और एक शक्ल ये भी मैं आपके सामने गिना दूं हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ एक अजीब मामला था। अल्लाह के नबी हैं लेकिन बनी इसराइल बड़ी शरीर कौम थी उसने हजरत मूसा को बहुत तरीकों से सताया और सताते सताते की शक्ल में भी तकलीफ थी एक ऐसी तकलीफ कि आदमी समझ नहीं सकता और निकलने का कोई रास्ता नजर नहीं आता। हजरत मूसा के बारे में मशहूर कर दिया कि बहुत बेटा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को शर्मगाह की जगह पर कोई बीमारी है शर्मगाह की जगह पर कोई बीमारी है। हम यह नबी वक्त के नबी हैं और बीमारी के बारे में ऐसा दावा कर रहे जिस्म के किसी और हिस्से पे होता आदमी अपनी बनाव के लिए जिस्म खोल कर दिखा दे कहेंगे मैं बरी हूं लेकिन दावा भी ऐसा कि हजरत मूसा बता नहीं सकते और हजरत मूसा के बताए बगैर ये बात फैलती जा रही है लोग हजरत मूसा के बारे में खुद अपने नबी के बारे में तरह तरह की जो तबसरे कर रहे हैं। सुभान अल्लाह अल्लाह तबारक व तआला ने अल्लाह तबारक व तआला ने अपने मोमिन बंदे की तरफ से दिफा किया इन्नल्लाहा युदाफिउ अनिल लजीना आमनु ईमान वालों की तरफ से अल्लाह ताला दिफा का सामान पैदा करते हैं। माई आयशा पे इल्जाम लगा आसमान से अल्लाह ताला ने उनकी बरात नाजिल की और यहाँ हजरत मूसा पे इल्जाम लगा अल्लाह तबारक व तआला ने इंतजाम किया एक मरतबा कौन से बहुत दूर बिल्कुल जंगलों में आबाद में जहाँ कोई इंसान नहीं था हजरत मूसा गुस्ल करने के लिए अपने कपड़े उतार कर एक पत्थर पे रखते और नहाने के लिए पानी में उतर जाते। इस्लामी शरीयत का मसला पिछली उम्मतों का भी मसला था कि अगर किसी बाहर के आदमी यानी अपने अलावा किसी और के देखने का अंदेशा ना हो आदमी बगैर लिबास के भी नहाए तो नहाना जायज है बगैर लिबास के नहाए तो नहाना जायज है। हाँ अगर लिबास के साथ नहाता है तो यह बेहतर है शायद हजरत मूसा को जरूरत महसूस हुई कोई था भी दूर दूर तक तो हजरत मूसा ने अपने कपड़े पत्थर पर रख दिए और नहाने में मशगूल हो गए। अभी वो नहाने के लिए उतरे ही हैं कि पत्थर अल्लाह ताला का यह फैसला पत्थर वो कपड़े लेकर भागने लगा सही बुखारी की रिवायत है पत्थर वो कपड़े लेकर भागने लगा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम सौ भी हजर ऐ पत्थर मेरे कपड़े छोड़ दे पत्थर मेरे कपड़े छोड़ दे उसके पीछे दौड़ते नारे यहां तक के बस्ती के करीब आ गए जहां कुछ लोग मौजूद थे उन लोगों ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को देख लिया और नजर आ गया कि उनके अंदर ऐसी कोई बीमारी नहीं जिस बीमारी के वो दावेदार हैं वो पत्थर रुक गया। हजरत मूसा ने अपने कपड़े उठाए अपना पर्दा कर लिया और अपने पत्थर अपने हिस्से लेकर उसे मारते रहे पत्थर को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं इतना मारा कि मुझे लगता है जैसे आज भी मैं उस पत्थर पर उसके
نشان دیکھ رہا ہوں۔ میرے بھائیوں، میں جس واقعے کی روشنی میں بات آپ کے سامنے کہنا چاہتا ہوں، بسا اوقات بعض لوگوں کو ہم ایسی بھی تکلیف دیتے ہیں کہ بیچارہ چاہ کر بھی اس سے باہر نکل نہیں پاتا ہے۔ ہم ایسی باتیں اس کے بارے میں کہہ دیتے ہیں کہ وہ اپنی صفائی بھی نہیں پیش کر پاتا ہے بیچارہ۔ ہم نے کہہ دیا، اگر کوئی بات کہی گئی صفائی پیش کرنے کے لیے آدمی کے پاس موقع ہو، شاید وہ اپنا دفاع کر سکے، اپنی وضاحت رکھ سکے، اپنی بات کر سکے۔ لیکن بسا اوقات بعض ایسے معاملات بھی ہماری طرف سے ہو جاتے ہیں، ایسی زیادتی بھی ہو جاتی ہے کہ سامنے والا اپنی صفائی بھی نہیں پیش کر پاتا، جیسے بنی اسرائیل نے حضرت موسیٰ کے بارے میں کیا۔ وہ تو اللہ نے انتظام کیا، تب جا کر اس الزام سے پیچھا چھوٹا، ورنہ حضرت موسیٰ کے بارے میں جو بات انہوں نے کہی تھی، موسیٰ اس کی تکلیف کو محسوس کر رہے تھے لیکن اسے لوگوں کے سامنے بیان نہیں کر پا رہے تھے، یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی مجبوری تھی۔ میرے بھائیوں، ان مختلف مثالوں کی روشنی میں جو بات میں آپ کے سامنے کہنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ہم اور آپ اس مسئلے کو سمجھیں کہ نہ کسی مسلمان کو تکلیف دینا اسلام کی نظر میں بہت بڑا جرم ہے، بہت بڑا جرم ہے اور بہت بڑے خسارے کا سودا ہے، بڑے کھانے کا سودا ہے۔ زندگی میں کبھی کسی کو تکلیف دے کر اس تکلیف کو اپنے ساتھ لے کر مت جاؤ۔ تمہاری گفتگو، تمہاری زبان، تمہارے اپنے آپ، نبی نے فرمایا المسلم من سلم المسلمون من لسانی و یدی، اچھا مسلمان، یہ کامل مسلمان وہی ہے کہ جس کی زبان اور اس کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان کو تکلیف نہ پہنچے۔ اور بھائی، ایک مسئلہ یہ بھی میں آپ کے سامنے ذکر کر دوں، بعض نادان لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ آج اگر میرے کسی معاملے سے، میری کسی بات سے، میری کسی گفتگو سے کسی کو تکلیف پہنچی ہے تو کوئی بات نہیں، میں معافی مانگ لوں گا بعد میں جا کر، میں بعد میں جا کر معافی مانگ لوں گا۔ لوگ سمجھتے ہیں میں بعد میں جا کر معافی مانگ لوں گا۔ سب سے پہلے تو یہ کہ تمہیں کیا بھروسہ کہ معافی مانگنے بھر کی بھی مہلت تم کو ملے گی؟ اگلے لمحے موت کا قبضہ تم پہ ہو جائے، موت کا چھٹکا لگے تو کیا ہوگا تمہارا؟ اور دوسری بات کہ تم نے یہ کیوں سمجھ لیا کہ تم نے تکلیف دی سارے زمانے کو، تم نے تکلیف دی کسی معمولی انسان کو اور تم نے کہا مجھے معاف کر دو تو آپ کو معافی مل جائے گی؟ یاد رکھنا، اسلامی شریعت کہتی ہے رب ذوالجلال اپنے رحم و کرم سے بندوں کو معاف کر لیتا ہے، لیکن وہاں بھی اصلاح توبہ کی ضرورت ہے۔ لیکن بندوں کا اگر معاملہ ہے، صرف تم معافی مانگ لو تو تم بری نہیں ہو جاتے، تم نے تکلیف دے دی ہے اور آگے چل کر آپ نے سال بھر ستایا اور کے سال کے بعد پہلا دن آیا تو کہا بھائی میری طرف سے جو بھی تکلیف ہوئی معاف کر دو، تو آپ سمجھتے ہیں آپ کی ذمہ داری ختم ہوگی؟ آپ سمجھتے ہیں آپ بری ہو گئے؟ یاد رکھنا، وہ بندہ جب تک دل سے معاف نہیں کرے گا، ہزار بار نہ کرو گے تب بھی تمہارا گناہ اللہ تعالیٰ کے پاس معاف نہیں ہوگا۔ جس کو تم نے تکلیف دی ہے وہ اگر معاف نہ کرے، ہزار بار تم اس کے سامنے جا کے نہ کرو پھر بھی تمہارا گناہ معاف نہیں ہو سکتا۔ تم کیا سمجھتے ہو کہ لوگوں کو تکلیف دی اپنی مرضی سے دے دی اور جب چاہے جا کے معافی مانگ لی معاملہ ختم ہو گیا؟ ایسے ختم نہیں ہوتا، تم جا کر اس کے سامنے معافی مانگو تو اسے راضی کرنا ضروری ہوگا۔ اسی لیے دیکھو، پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات جانتے تھے، اللہ کے نبی جانتے تھے، ہوا کیا جنگِ احد کے موقع سبھی درست کی جا رہی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صفوں کو درست کرتے ہوئے دیکھتے ہیں کہ ایک صحابی ذرا سب سے باہر نکلے ہوئے، اللہ کے نبی کے ہاتھ میں مسواک بھرا ہوا ایک لکڑی تھی، چھوٹی سی پتلی سی چھڑی تھی، اللہ کے نبی نے ان کے سینے پہ رکھ کر کہا پیچھے ہٹ جاؤ، پیچھے ہٹ جاؤ، یہ سب کے برابر کھڑے ہو جاؤ۔ اس پہ تکلیف دینے والی کون سی بات تھی؟ اس سے غلطی ہو رہی تھی، سب سے باہر نکلا ہوا تھا، اللہ کے نبی نے کہا پیچھے ہٹ جاؤ۔ اس آدمی نے، اس صحابی نے کہا اللہ کے نبی لقد آتیتنی یا رسول اللہ، اللہ کے نبی آپ نے مجھے تکلیف دی تھی۔ انہوں نے کہا اللہ کے نبی آپ نے مجھے تکلیف دی تھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اوپر جو چادر اوڑھی تھی، تب کے تب اللہ کے نبی نے اپنی چادر اتار دی اور خود کو پیش کر دیا، کہا کہ تم اپنا بدلہ آپ کے اب مجھ سے لے لو، آپ کے اب مجھ سے تم اپنا بدلہ لے لو۔ سبحان اللہ، صحابی اللہ کے نبی سے نپٹ گئے، کہنے لگے اللہ کے نبی بدلہ لینے کی کوئی خواہش نہیں تھی، بدلہ لینے کی کوئی خواہش نہیں تھی، بس خیال آیا جب ہونے والی ہے، زندہ بھی بچوں گا کہ نہیں بچوں گا پتا نہیں، سوچ رہا تھا اگر موت ہی لکھی ہے، شہادت ہی لکھی ہے، جانے سے پہلے ایک مرتبہ آپ کو خوب چمٹ جاؤ، اس لیے میں نے اللہ کے نبی آپ سے یہ کہا تھا۔ وہ صحابی کی سوچ تھی، لیکن اللہ کے نبی کی سوچ کیا تھی؟ معمولی بات، اللہ کے نبی نے سب سیدھی کرنے کی بات کہی، اس کو بھی ایک آدمی نے کہا مجھے تکلیف پہنچی، نبی نے نبی ہوتے ہوئے اپنے آپ کو بدلے کے لیے پیش کر دیا۔ یہ ہوتا ہے ایک مسلمان کا طریقہ۔ میرے بھائیوں، اس غلط فہمی سے باہر نکلو کہ ہم تکلیف دینے کے بعد کہہ دیں گے معاف کر دو تو بات ختم ہو جائے گی، نہیں، ختم ہوگی۔ اور آخری بات یہ بھی یاد رکھ لینا،
जिंदगी में अगर कभी किसी को तकलीफ दे चुके हो और अगर वो इंसान इस दुनिया से चला गया है तब फिर कैसे उससे छुटकारा होगा? मर गया, इंतकाल कर गया, किसी ने इसे सबने तकलीफ दे दी है, अब उसका कफारा कैसे होगा? भाइयों, उसका कफारा अल्लाह तबारक व तआला चाहे तो यह हो सकता है कि आदमी अब जिंदगी भर उसके लिए फिर माफी की तलबगार रहे, अपने लिए इस्तिगफार के साथ उस मुसलमान के लिए भी कसरत से इस्तिगफार करे, अपने साथ साथ उसके गुनाहों की माफी के लिए भी दुआ किया करे। हो सकता है कि कल अल्लाह तबारक व तआला उसके हक में आपने जो कसरत से इस्तिगफार किया है उसके बदले में हो सकता है अल्लाह तबारक व तआला आपको माफ कर दे। लेकिन अगर वो जिंदा है, बाहयात है, तो फिर आप ये सोचकर कि नहीं, मैं उसके पास जा नहीं सकता, जाना नहीं चाहता, बस उसके हक में दुआ कर दिया करूंगा, ये रास्ता आपके लिए नहीं। जो जा चुके हैं इस दुनिया से उनके लिए चाहे तो आप रास्ता इस्तेमाल करें, और वो भी जरूरी नहीं। या इल्म ने सिर्फ एक रास्ता बताया है कि शायद हो सकता है आपका उसके हक में इस्तेमाल कर अल्लाह ताला का फायदा बनाने, और अगर अल्लाह ना बनाए तो हिसाब को बहरहाल आपको देना पड़ेगा। इसीलिए हाजिर गिरामी इस बात का ख्याल रखें कि हमारी जात से, हमारी बात से, हमारे किसी मामले से किसी मुसलमान को कोई तकलीफ ना पहुंचने पाए। मैं अपनी बात को खत्म करते हुए अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करता हूं कि अल्लाह तबारक व तआला मुझे, आप सभी हजरात और ख्वातीन को खैर खा बनकर, सबका खैर खा बनकर, हर मुसलमान का खैर खा बनकर जीने की तौफीक अता फरमाए, दूसरों को तकलीफ देने से बाज आने की तौफीक अता फरमाए, और अगर हमसे गलतियां हो चुकी हैं तो इसी दुनिया में माफी तलाफी करवा कर सबको राजी कर लेने की तौफीक अता फरमाए। आमीन।